अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन काम, क्या आप भी उन्हीं लोगों में शामिल हैं जो सर्दियां आने पे बजाय खुश होने के परेशान हो जाते हैं कि इन सर्दियों में अब क्या होगा? क्योंकि आपका बच्चा जो है छोटा है और पिछली सर्दियों में भी वो पूरी की पूरी सर्दियां खांसता रहा है। उसका सीना जो है वो जकड़ा हुआ था, गला बंद था, नाक बंद थी और डॉक्टर के पास उसे आप ढो ढो कर परेशान हो चुके थे। आप मौसम क्या एंजॉय करते, आप पूरे का पूरा सर्दियां जो थी वो अपने बच्चे के साथ लगे रहे। रात को सोते वक्त भी आपको परेशानी लाक होती थी कि थोड़ी देर बाद बच्चा जाग जाएगा और लामाला तौर पर आप वालिदैन भी उसके साथ जाग रहे होते थे। तो इस दफ़ा ये सर्दियां आपकी इंशाल्लाह इस तरह नहीं गुजरने वाली, क्योंकि हम आपके लिए लेके आए हैं एक ऐसा ज़बरदस्त और आजमूदा एक्सपेक्टोरेंट जो सिर्फ और सिर्फ बच्चों के लिए आजमूदा है। आप बड़े भी इससे इस्तेफादा कर सकते हैं। आपको बलगमी खांसी है या खुश्क खांसी है, ये जो मुदावा मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ, ये जो एक कहवा मैं आपको बताने जा रहा हूँ आज, आप खुश हो जाएंगे और इस कहवे को इस्तेमाल करने के बाद आप राहत का सांस लेंगे और मुझे दुआ ज़रूर देंगे आप। नाज़रीन काम, आगे बढ़ने से पहले आपसे वही पुरानी गुजारिश है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसमें अगर कोई काम की चीज़ आपको मिल रही है, आपके फ़ायदे के लिए, आपको वो चीज़ अच्छी लगी है तो दूसरों को फ़ायदा भी कीजिए, दूसरों तक भी इस वीडियो को ज़रूर पहुँचाइए। बिना कोई देरी किए बढ़ते हैं वीडियो की जानब। नाज़रीन काम, पिछली सर्दियाँ आपने जो गुजारी हैं वो आपको आज तक याद है। किसी ऐसी वजह से याद नहीं है कि कोई यादगार वाक़या हो गया होगा या कोई आपको बड़ी खुशी महसूस हुई थी। आपको इस वजह से याद है कि आपका बच्चा तमाम सर्दियां, तमाम रात रोता रहा था और आप उसको डॉक्टर के पास लाते और ले जाते, आपकी सर्दियां गुजर चुकी थी। नाज़रीन काम, इस दफ़ा वो काम नहीं होने वाला। इस दफ़ा आपको एक ऐसी शरबत, एक ऐसा कहवा बताने जा रहा हूँ कि जो आपकी सर्दियों को एंजॉय में तब्दील कर देगा। आपका बच्चा पुरसुकून नींद सोएगा और जब बच्चा पुरसुकून नींद सोता है तो वालिदैन भी खुश होकर फिर पुरसुकून नींद सो रहे होते हैं और फिर उनका जो आने वाला दिन होता है वो पिछले दिन से मजीद खुशगवार साबित होता है। बच्चा जब परेशान होता है, बच्चा जब रो रहा होता है तो फिर वालिदैन रात को किस तरीके से आराम कर सकते हैं। लेकिन इस दफ़ा ऐसा नहीं होगा। इस दफ़े की सर्दियाँ आपके लिए खुशियों का पैगाम लेके आ रही हैं। याद रखिए नाज़रीन काम, वीडियो पूरा देखिए और वीडियो में बताए गए तरीके के मुताबिक अगर आपने अमल किया, आपका बच्चा और तमाम फैमिली पुरसुकून नींद सोएंगे और पुरसुकून तरीके से सर्दियाँ गुजार रहे होंगे। तो नाज़रीन काम, जल्दी से बढ़ते हैं तरकीब की जानब। नाज़रीन काम, इसमें हम 3 इंग्रेडिएंट डालेंगे। सबसे पहले काली मिर्च, दूसरे नंबर पे जो पोस्त होता है, पोस्त जिसे पॉपी बल्ब कहते हैं, उसके छिलके हम डालेंगे और तीसरे नंबर पे अजवाइन हम डाल रहे होंगे। काली मिर्च का आपको जैसे कि पता है ये काम होता है कि वो रेशा उखाड़ती है और जमा हुआ जो बलगम है, आपकी जो सांस की नालियां हैं उनको आज़ाद करती है और रिलैक्स कर रही होती है। आपकी जो अकड़ी हुई सांस की नालियां होती हैं उनको रिलैक्स कर रही होती है। इसके बाद जो पोस्ट का मैंने आपको बताया, आपको याद है जिसमें से खशखाश निकलती है, यानी पोस्ट का पौधा होता है, उसका ये पूरा जो डोडा जिसे कहते हैं या बल्ब जिसे कहते हैं, वो उसके जो छिलके होते हैं, सीड आपने इस्तेमाल नहीं करना क्योंकि छोटा बच्चा है। सीड उसके लिए ज़्यादा ख्वाबावर साबित हो सकता है। अगर बड़े हैं तो फिर वो सीड इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चों के लिए याद रहे कि पोस्ट का आपने छिलका इस्तेमाल करना है, ऊपर वाला जो बाहर वाला जो खोल होता है उसका वो इस्तेमाल करना है आपने। उसमें जो ख्वाबावर जो खुसूसियात होती हैं वो भी होती हैं लेकिन कम होती हैं बच्चे के लिए, यानी जो बच्चा सह सकता है, जिनको फिर बच्चा आराम से सोता रहेगा। ये जो पोस्ट का जो छिलका हम इस्तेमाल कर रहे हैं उसका सिर्फ और सिर्फ मकसद ये है कि बच्चे को नींद आए और खांसी जो है उससे उसको राहत मिल सके। इसके बाद जो तीसरी चीज़ आपसे अर्ज़ की है वो अजवाइन है। अजवाइन का जो काम होता है वो हाजमे के साथ साथ एक्सपेक्टोरेंट के तौर पर भी ये काम करती है। इसमें थाइमोल, कार्बाक्रोल और दूसरे जो एक्टिव जो कंपाउंड्स होते हैं वो आपकी जो बलगमी नालियाँ जो होती हैं उनको रिलैक्स कर रहे होते हैं और एंटी बैक्टीरियल चूंकि ये होते हैं तो जो बलगम के अंदर जो बैक्टीरिया पल रहे होते हैं वो उन बैक्टीरिया को भी कभी कला गमा कर रहे होते हैं और आपके मुंह के अंदर जितने भी बैक्टीरिया होते हैं, बच्चे के नाक के अंदर, जो मुंह के अंदर, तमाम के तमाम बैक्टीरिया का ये अजवाइन कला गमा कर रही होती है। नाज़रीन काम, ये 3 चीज़ें आपने इस्तेमाल करनी है और तरीकाकार आपको मैं बताने लगा हूँ। डेचकी के अंदर आपने 2 कप पानी ले लेना है। इन तीनों चीज़ों में से यानी 6-7 दाने आपने काली मिर्च के डाल देने हैं, 1 चम्मच अजवाइन की, और पोस्ट का छिलका जो है वो आपने 1 इंच का एक टुकड़ा जो है वो उस पानी में डाल देना है। ये तमाम की तमाम चीज़ें उबलने लग जाएंगी। 5 मिनट तक जब ये उबल जाएं, पानी जब आधा रह जाए तो इस पानी को आप उतार लें। ठंडा होने पे आप 1 चम्मच जो है वो बच्चे को सोते वक्त, यानी जिस वक्त वो आप सोने जा रहे हैं तो 1 चम्मच आपको सोते वक्त उसको दे देनी है। आप ये देखकर हैरान रह जाएंगे कि आपका बच्चा जो खांसते खांसते बेहाल हो जाता था वो अब पुरसुकून नींद सो रहा है और उसकी खांसी भी रुक चुकी है। अगर शुरू के दिनों में रात को दोबारा अगर ये हमला उस पर आ जाए तो आप 1 चम्मच जो ये कहवा आपने पास रखा हुआ है इसको नीम गर्म करके दोबारा उसको 1 चम्मच दे सकते हैं। आपके नाज़रीन काम
डॉक्टर के जो फेरे हैं वो भी ख़त्म हो जाएंगे और सर्दियाँ आप इंजॉय करेंगे। अगर बड़ों में से किसी को ये तकलीफ लाहक है तो आप खसखास के बीज भी उस कवे में डाल सकते हैं, लेकिन ख्याल ये रहे कि ये कवा आपने बच्चे को नहीं देना, बच्चे को सिर्फ पोस्ट के छिलके वाला आपने कवा इस्तेमाल करवाना है। और इंशाअल्लाह लजीज आप बड़े जो हैं वो भी इस मौसम को एंजॉय करेंगे। अगर आपको छाती का बलगम है, छाती आपकी जकड़ी हुई है, सांस आपको दुश्वार होकर आ रही है, नाक आपका बंद होता है, तो ये कावा जो है आपको रात को जब आप इसको पीकर लेटेंगे इंशाल्लाह तो आपको तमाम की तमाम रात जो है वो राहत का एक पैगाम लेकर आती हुई नजर आएगी। नाज़रीन का बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं आपके साथ किसी और वीडियो किसी और मौजू में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, अपने बच्चों का भी, अपने इर्द गिर्द के लोगों का भी। अल्लाह आपका हामी और आशिक।